श्री वाहे गुरु साहिब जीओ दुआया चंद चरण कमल कलमल निवारण और तार त्याने तिनको श्री नानक इतिहास बखानो दुख नाशन प्राण जिनको। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। परम सन्मान योग गुरु की साजी निवाजी गुरु रूप गुरु प्यारी साध संगत जीओ, आप जी बड़ भागी हो जो वैराग त्याग ते अनुराग दी मूरत धर्म तुज तिलक जंजू दे रखक समर्थ गुरु गुरु नानक देव महाराज जी दे नौवें स्वरूप साहिब श्री गुरु तेग बहादुर महाराज जी दे पावन पवित्र महान स्थान गुरुद्वारा दुख निवारण साहिब विखे हाजरा हजूर जहरा जहूर निर्मल ज्ञान दे सागर जगत दे गुरु जुगो जुगो अटल साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी दी पाक पवित्र रूहानी गोद दे अंदर जुड़ बैठ करके अपने हीरे जैसे अमोलक जन्म नूं सुहेला कर रहे हो। सतगुरां दी अपार किरपा दृष्टि दे नाल बड़भागी गुरसिखा ने गुरु की गोद दा आनंद माणदिआं होइआ गुरु घर दे कीर्तनीए गुरसिखा पासों बड़े ही प्यार श्रद्धा भावना दे नाल कलयुग मैं कीर्तन प्रधाना गुरमुख जपिए लाए ध्याना दे महावाका अनुसार कीर्तन सरवण कर रहे सी। आओ जी उत्ते कुछ समय लई इस पावन स्थान दे हर रोज दे नेम दे अनुसार चल रही लड़ी वार श्री गुरु नानक प्रकाश ग्रंथ दे विच्चों इतिहास दी कथा दे नाल जुड़ी जो कल तक इतिहास आप जी ने श्रवण कीता सी कि साहिब श्री गुरु नानक देव महाराज जी भाई मरदाना जी सतगुरां दे कोल लाए ने ते गरीब नवाज सतगुरु जी ने उहदे उपर रहमतां कीतियां बख्शां कीतियां ने। आप जी ने साहिब गुरु नानक देव महाराज जी दा इह पावन इतिहास किवें सुल्तानपुर दी धरती दे उपर रह करके सतगुरां ने कलयुगी जीवां दा उधार कीता है ओ बड़े प्यार विच पिछले दिनां दे विच आप जी ने श्रवण कीता है। आओ अगे श्रवण करदे हां जो कविराज कवि संतोख सिंह जी वर्णन कर रहे ने 35वें अध्याय दे विच इस दी आरंभता हो रही है। प्यार सत्कार दे नाल श्रवण करिए। तन सतगुरु श्री गुरु तेग बहादुर महाराज जी आप कृपा करन सीस ते रहमत भरिया हथ रख के आप गुरु गरीब नवाज साहब जी विच वरत के उजल विचारां दी दात बख्शिश करके सतगुरु जी अज दे इस पावन इतिहास दी विचार करवा लैण। आओ प्यार सत्कार दे नाल मन विरतियां नूं एकागर करिए भिज करके रसना दी अते आत्मा दी पवित्रता दे लई उचारण करो। आखो जी सतनाम श्री वाहे गुरु साहिब जी।
ਫਿਰ ਬਖਸੋ ਆਸੀਸ ਤੇ ਆਖੋ ਜੀ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਦੁਆਇਆ ਚੰਦ ਚਰਨ ਕਮਲ ਕਲਮਲੈ ਨਿਵਾਰਨ ਉਰ ਤਰ ਧਿਆਨੈ ਤਿਨ ਕੋ। ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਕਮਲ ਵਰਗੇ ਚਰਨ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਲਮਲ ਨੂੰ ਪਾਪਾਂ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਹਿਰਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਪਾਂ ਦਾ ਵਿਨਾਸ਼ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ। ਕਲਮਲ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਪਾਪ। ਦੋ ਸ਼ਬਦ ਨੇ, ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਹੁੰਦਾ ਅਪਰਾਧ ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਪਾਪ। ਪਾਪ ਮਨੁੱਖ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਪਾਪ ਮਨ ਨਾਲ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕਲਮਲ ਮਨ ਨਾਲ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਅਪਰਾਧ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਸਰੀਰ ਨਾਲ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਅਪਰਾਧੀ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੇਲ੍ਹ ਦੀਆਂ ਸਲਾਖਾਂ ਭਰੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ। ਅਪਰਾਧੀ ਮਨੁੱਖਾਂ ਦੇ ਲਈ ਬੇਅੰਤ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਬਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਕੋਈ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਰੀਰ ਦੇ ਨਾਲ ਅਪਰਾਧ ਕਰਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਦੀਆਂ ਸਲਾਖਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਪਾਪ ਕਮਾਉਂਦਾ ਤੇ ਪਾਪ ਤੱਕ ਕੋਈ ਕਾਨੂੰਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਜੇਲ੍ਹ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਾਪ ਮਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਮਨੁੱਖ ਮਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਪਾਪ ਕਮਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਿ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਪਾਵਨ ਹਜ਼ੂਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕਰਕੇ ਵੀ ਮਨੁੱਖ ਆਪਣੇ ਮਨ ਦੇ ਨਾਲ ਪਾਪ ਕਮਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਨੀਚ ਹਰਕਤਾਂ ਕਰਕੇ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਪਾਪ ਮਨ ਨਾਲ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਤੇ ਜੋ ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚਿਤਵੇ ਆ, ਬੁਰਾ ਚਿਤਵੇ ਆ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਕੋਈ ਕਾਨੂੰਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਜੇਲ੍ਹ ਦੀ ਸਲਾਖ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਪਰ ਉਹ ਕਰਨ ਕਾਰਨ ਸਮਰੱਥ ਗੁਰੂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਹ ਤਾਂ ਅੱਗੋਂ ਦੇਖੇ ਪਿੱਛੋਂ ਦੇਖੇ, ਤੁਝ ਤੇ ਕਹਾਂ ਸੁਪਾਵੇ। ਮਨੁੱਖ ਪਾਪ ਕਮਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਦੇਹ ਕਵਾਰ ਅਨਕ ਪਰਦੇ ਮੈਂ ਪਰਧਾਇਆ ਪਰਧਾਰਾ ਸੰਗ ਫਾਕੈ ਚਿੱਤਰ ਗੁਪਤ ਜਬ ਲੇਖਾ ਮੰਗੇ ਤਬ ਕੌਣ ਪੜਦਾ ਤੇਰਾ ਢਾਕੈ। ਜਿਹੜੇ ਪਾਪ ਮਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਨ ਸੂਖਮ ਹੈ ਤੇ ਸੂਖਮ ਹੀ ਉਹਨੂੰ ਕੱਟ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਕਾ ਸ਼ਬਦ ਜੀਵਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਤਮਾਮ ਪਾਪਾਂ ਨੂੰ ਕਮਾਏ ਹੋਇਆਂ ਨੂੰ ਮਿਟਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਪਾਪਾਂ ਦੀ ਨਿਵਿਰਤੀ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਮਨੁੱਖ ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੋਚਦਾ ਹੈ, ਪਾਪ ਕਮਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਪਰਾਏ ਤਨ ਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਵਿਕਾਰੀ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਅੰਦਰ ਪਾਪ ਟਿਕਿਆ ਰਿਹਾ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਪਾਪ ਲੰਬੇਰਾ ਸਮਾਂ ਅੰਦਰ ਟਿਕਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਤੇ ਅਪਰਾਧ ਦਾ ਰੂਪ ਧਾਰਨ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਜਿਉਂ ਹੀ ਅਪਰਾਧ ਕਰਦਾ ਤੇ ਜੇਲ੍ਹ ਦੀਆਂ ਸਲਾਖਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਅਨੇਕਾਂ ਕਾਨੂੰਨ ਇਹਦੇ ਲਈ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਾਪ ਕਮਾਇਆ ਚੋਰੀ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ, ਕਿਆ ਚੋਰੀ ਕਰਨੀ, ਕੋਈ ਚੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਦੇਖ ਲਈ ਚੋਰੀ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਪਾਪ ਅੰਦਰ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਲੰਬੇਰਾ ਸਮਾਂ ਉਹ ਪਾਪ ਅੰਦਰ ਟਿਕਿਆ ਰਿਹਾ, ਅਪਰਾਧ ਦਾ ਰੂਪ ਧਾਰਨ ਕਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਉਸ ਅਪਰਾਧੀ ਵਿਅਕਤੀ ਦੇ ਲਈ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣੇ, ਜੇਲ੍ਹ ਦੀਆਂ ਸਲਾਖਾਂ ਬਣੀਆਂ ਨੇ, ਕੋਰਟ ਕਚਹਿਰੀਆਂ ਬਣੇ ਨੇ। ਤੇ ਪਾਪ ਮਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਟਿਕੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਪਾਪਾਂ ਨੂੰ ਸੰਸਾਰ ਦਾ ਕੋਈ ਵਿਅਕਤੀ ਕੱਟ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਪਾਪਾਂ ਨੂੰ ਕੇਵਲ ਗੁਰੂ ਕੱਟ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਬਚਨ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਭਾਈ ਬਹੁ ਪਰਪੰਚ ਕਰ ਪਰ ਧਰਨ ਲਿਆਵੈ ਸੁਤ ਦਾਰਾ ਪਿਆਨ ਲੁਟਾਵੈ ਮਨ ਮੇਰੇ ਭੂਲੇ ਕਪਟ ਨਾ ਕੀਜੇ ਅੰਤ ਨਵੇਰਾ ਤੇਰੇ ਜੀ ਪਹਿ ਲੀਜੇ।
आ जिहड़े पाप लंबेरे समय तो अंदर टिके हुए ने, इन्हां पापां नूं निवारन वाला केवल गुरु है। गुरु दे कमल वर्गे चरण जदों हिरदे विच आ करके वस जांदे ने ते जीवन दे अंदरों पाप मिटा दिंदे ने, चरण कमल कल मलै निवारन। गुरु दे चरण की ने? धन गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी दे चरण की ने? चरण तां देहधारी शरीर दे हो सकदे ने, शब्द गुरु दे कोई चरण नहीं। ते गुरु दे चरण की ने? हिरदय चरण शब्द सतगुरु को नानक बांधे उपाल। हिरदे दे विच गुरु के शब्द नूं टिकाउणा, गुरु दे उपदेश नूं, गुरु दी सिख्या नूं अपने हिरदे दे अंदर धारण करना, गुरु दे उपदेश नूं अपने जीवन दे अंदर टिका करके रखना, ते गुरु दे चरण ने, गुरु दा उपदेश गुरु दे चरण ने। जिन्हां दे हिरदे अंदर गुरु का उपदेश आ करके टिक गया, गुरु दा शब्द आ करके टिक गया, उन्हां दे जीवन दे अंदरों पापां दा विनाश हो गया है। और दा अर्थ है हिरदा है। जो हिरदे दे अंदर सतगुरु जी दे चरणां नूं टिका करके रखदे ने, उपदेश नूं वसा के रखदे ने, उन्हां दे जीवन दे अंदरों पापां दी निवृत्ती हो जांदी है। अनेकां पाप कमाए हुए जीवन दे अंदरों खत्म हो जांदे ने, जन्म जन्मात्रां दे कीते हुए पाप मिट जांदे ने। कोई एक जन्म दे नहीं, अनेकां जन्मां दे पाप गुरु दे चरण मिटा दिंदे ने, गुरु दा उपदेश मिटा दिंदा है। आपां वेखदे आं घड़े दे विच दुध पाया, चाटा दुध दा भरिया होया है, थोड़ी जिही उहदे विच कांजी पा दित्ती जांदी है ते दुध सारा ही फिट जांदा है। इस तरह जीवन दे विचों जे पापां दी निवृत्ति करनी, सतगुरु जी कहण लगे एक रत्ती भर वी किते गुरु दे उपदेश दी कमाई कर लवे, एक सिख्या ही गुरु दी अपने हिरदे दे अंदर वसा लवे, सारे पापां दी निवृत्ति हो जांदी है, पाप जीवन दे अंदरों कटे जांदे ने। गुरु दे चरण गुरु दा उपदेश है, हिरदे विच आ करके जदों टिक जांदा है ते जीवन दे विचों बड़े बड़े पापां नूं मिटा दिंदा है। श्री नानक इतिहास बखानो, दुख नाशन प्राण जिन को। हुण कविराज कवि संतोख सिंह जी कहण लगे मैं सतगुरु गुरु नानक देव महाराज जी दे पावन इतिहास नूं वर्णन करन लग्या हां, जेड़ा दुख नाशन प्राण जिन को, जो दुखां दा विनाश करन वाला है, दुखां नूं मिटाउण वाला है। और धन गुरु नानक देव महाराज जी दा निर्मल इतिहास कवि जी कहण लगे मैं वर्णन करदा हां। श्री बाला संधुवाच, सुसा आवास गए सुख रासी, मिली सोदरी हित सो। धन सतगुरु श्री गुरु नानक देव महाराज जी अपने सत्कार योग भैन जी दे घर गए ने, ते बड़े प्यार दे नाल बेबे नानकी जी मिले हन। सादर मंच डसाए बैसाए, हर की सरस अमित सो। बड़े प्यार सत्कार दे नाल भैन ने जगत गुरु गुरु नानक देव महाराज जी दी रिस्पेक्ट कीती है, उन्हां दे लई मंजा डाहिया, बिछाई कीती, बड़े प्यार सत्कार दे नाल बिठाया, ते सत्कार जो गुरु नानक देव महाराज जी दे दीदार करके भैन नानकी जी बहुत प्रसन्न होए ने, क्योंकि भैन नानकी जी ने गुरु नानक देव महाराज जी नूं अपना वीर नहीं जाणिया, परमेश्वर जाणिया है। उन्होंने आप नारायण कलातार जाणिया है कि आप पर्वतगार है,
आप निरंकार ने और हिरदे दे अंदर बड़ी प्रसन्नता पैदा हुई है। जिथे गुरु आ करके अपने कदम रख देवे, जिथे गुरु आ करके टिक जावे, उस घर दे विच सदा ही आनंद बनिया रहिंदा है। जिस मिले मन होए आनंद, जिन्हों मिल करके अंदर आनंद पैदा हो जाए, अंदर खुशी पैदा हो जाए, अंदर उमाहड़ पैदा हो जाए, उन्हों सतगुरु किया जाता है। धन गुरु नानक देव महाराज जी नू वेख करके, उन्हां दे दीदार करके ही बेबे नानकी जी दे हिरदे दे अंदर आनंद पैदा होया, अंदर चाओ पैदा होया है। श्री नानक मृद बचन अलाए, जगत गुरु गुरु नानक देव महाराज जी ने मृदल वचन कोमल वचन कहे हन। सुसा मनोरथ पनिए, जगत गुरु गुरु नानक देव महाराज जी ने कोमल वचन कहे, मृदल वचन कहे ने, क्योंकि मेरे सतगुरु दे अंदर है ही मृदल वचन है, कोमल वचन है, मिठास वाले वचन ने, जिन्ना ने उस वाहिगुरु दे नाल साज पाउनी है। धन गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी कह लगे, भाई अपने जीवन दे अंदर मृदल वचन रख, कोमल वचन अपनी रसना दे उपर लै करके आ, क्योंकि वो वाहिगुरु मिठ बोलड़ा जी, हर सज्जन स्वामी मोरा, हों संभल थकी जी, वो कदे ना बोले कौरा, कौरा बोल ना जाने, पूर्ण भगवान औगुण को ना चितारे। वो तो कौड़ा बोल बोलना जानता ही नहीं है, उदे तमाम बोला नू ढूंढ करके वेख लिया, लभ करके वेख लिया, वो कौड़ा बोल बोलना जानता ही नहीं है, कौड़ा बोल ना जाने, वो नहीं जानता, वो तो मिठे बोल बोलता है, वो प्यार वाले बोल बोलता है, मधुर वचन सबको तृप्तावे, फिक्का बोल ना किसे दुखावे, मधुर वचन कोमल वचन सारिया नू पौंदे ने, फिक्का बोल किसे नू भी चंगा नहीं लगता। उस परमेश्वर नू मिलना है ते अपनी रसना दे उपर मिठास लेके आ, प्यार वाले बोल लै करके आ, ता ही उस अकाल पुरख वाहिगुरु दे विच अभेदता प्राप्त होएगी। जे कौड़े बोल बोलते रहिए ते कहिए कि असी परमात्मा विच अभेद होना है, उहदी रहमत प्राप्त करनी है, ते कौड़े बोल बोल करके कदे परमात्मा दे विच अभेदता प्राप्त नहीं हुंदी। पानी पानी दे विच अभेद हो सकता है, पानी दे विच कोई तेल पावे ते कदे उहदे विच अभेद नहीं होएगा, पानी वख रहेगा ते तेल वख रहेगा। कौड़े बोल एक तेल दी तरह ने, ते जे असी चाहुंदे ते कि पानी दे तरह पानी विच अभेद हो जाइए ते मिठास लै करके आईए, प्यार जीवन दे अंदर लै करके आईए, ते कलगीधर पिता जी ने वचन कहे ने, समुची लुकाई नू डंके दी चोट ते साच कहो सुन लेहो सबै, जिन प्रेम कियो तिन ही प्रभ पायो। जिन्हां दे हिरदे दे अंदर प्रेम होएगा ते उन्हां दी रसना दे उपर भी प्रेम आएगा, जिन्हां दे हिरदे दे अंदर मिठास है उन्हां दी रसना दे उपर भी मिठास होएगी, जिन्हां दे हिरदे दे अंदर आनंद है उन्हां दी रसना दे उपर भी आनंद बनिया रहिंदा है। जो जी होए सो उगवै, मूह का कहिया बाओ। पर साडी हालत है, दिल काती गुड़ बात, दिल कैंची दी तरह चलदा है, मूह तो बड़ियां मिठियां गल्लां हुंदियां ने, मूह तो बड़े प्यार वाले बोल बोलदे आ, दूजे नूं अपना बनाउण दी कोशिश करदे आ, पर अंदरों असी जड़ां वढ़न लग जांदे आ। और गरीब नवाज साहिब जी कहण लगे, भाई अंदरले नूं भी पड़चोल, अंदर भी प्यार लै करके आ, जे उस वाहिगुरु दे नाल प्यार पाउणा है ते तूं अपनी रसना दे उपर भी प्यार लै करके आ, क्योंकि मेरा सतगुरु मिठ बोलड़ा है, वह प्यार वाली भाषा जाणदा है, वो कौड़ा बोल बोलना जानता ही नहीं है। जगत गुरु गुरु नानक देव महाराज जी बड़े प्यार दे नाल
ਭੈਣ ਨਾਨਕੀ ਜੀ ਨੂੰ ਮ੍ਰਿਦਲ ਵਚਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋਮਲ ਵਚਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬੋਲਦੇ ਨੇ। ਭੈਣ ਜੀ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ, ਭੈਣ ਜੀ ਦੱਸੋ ਕੀ ਮਨੋਰਥ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ? ਤੁਮ ਆਇਸ ਅਨੁਸਾਰ ਸਦਾ ਮੈਂ ਬਚ ਸਵੱਚ ਮੈਂ ਗੁਨੀਏ। ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਭੈਣ ਨਾਨਕੀ ਜੀ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਭੈਣ ਜੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਦਾ ਹੀ ਤੁਹਾਡੀ ਆਗਿਆ ਦਾ ਪਾਲਣ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਰਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਤੁਹਾਡਾ ਮਨੋਰਥ ਕੀ ਹੈ? ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਬਚਨ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਕਰੋ। ਤੇ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੈਣ ਨਾਨਕੀ ਜੀ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਭੈਣ ਜੀ ਜੋ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਬੜਾ ਪਵਿੱਤਰ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਵਿਚਾਰ ਕਰਕੇ ਦੱਸੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਬੜਾ ਸਵੱਛ ਹੈ, ਪਵਿੱਤਰ ਹੈ, ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਮਨੋਰਥ ਕੀ ਹੈ? ਸੁਣੋ ਪ੍ਰਾਤ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਰੂਪਾ ਜਗਤ ਰਚਿਓ ਜੈ ਮਾਇਆ। ਉਸ ਸਮੇਂ ਭੈਣ ਨਾਨਕੀ ਜੀ ਨੇ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵੀਰ ਜੀ, ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਭਰਾ ਜੀ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਰੂਪ ਹੋ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਸਰੂਪ ਹੋ, ਇਹ ਜਗਤ ਦੀ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਰਚਨਾ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਰਚੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਮਾਇਆ ਜਿਹੜੀ ਰਚੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਰਚੀ ਹੈ, ਦੂਈ ਕੁਦਰਤ ਸਾਜਕ ਹੈ, ਆ ਜਿਹੜੀ ਦੂਜੀ ਕੁਦਰਤ ਸਾਜੀ ਹੈ ਨਾ ਮਾਇਆ ਰਚੀ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਰਚੀ ਹੈ, ਆਪ ਹੀ ਇਸ ਰੰਗ ਤਮਾਸ਼ੇ ਨੂੰ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ। ਸਤਿਆ ਲੀ ਕਰ ਤੁਮਰੀ ਸਿਰਜੇ ਜੇ ਬ੍ਰਹਿਮੰਡ ਨਿਕਾਇਆ। ਹੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ, ਆ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਬ੍ਰਹਿਮੰਡ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਕੁਝ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਤਿਆ ਤੋਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਤਾਕਤ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ। ਤੁਸੀਂ ਕੋਟ ਬ੍ਰਹਿਮੰਡ ਠਾਕਰ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਕਰੋੜਾਂ ਬ੍ਰਹਿਮੰਡਾਂ ਦੇ ਮਾਲਕ ਹੋ। ਅੱਖ ਝਮਕਣ ਜਿਗਤ ਨੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਬ੍ਰਹਿਮੰਡ ਦੀ ਸਾਜਨਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਅੱਖ ਦੇ ਫੋਰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਬ੍ਰਹਿਮੰਡ ਦੀ ਵਿਨਾਸ਼ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਹ ਸਾਰੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਤਿਆ ਹੈ। ਨਰਨ ਉਧਾਰਨ ਤਨ ਧਰ ਆਪੇ ਵਿਚਰਤ ਹੋ ਜਗ ਮਾਈ। ਆ ਤੁਸੀਂ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਨੁੱਖਾ ਸਰੀਰ ਧਾਰਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿਹਦੇ ਲਈ? ਨਰਨ ਉਧਾਰਨ, ਕਲਯੁਗੀ ਜੀਵਾਂ ਦਾ ਉਧਾਰ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ। ਕਲ ਤਾਰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਆਇਆ, ਕਲਯੁਗੀ ਜੀਵਾਂ ਦਾ ਤਾਰਾ ਕਰਨ ਲਈ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਜੀਵਾਂ ਦਾ ਉਧਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ ਤਾਰਿਆ। ਕਵੀ ਰਾਜ ਕਵੀ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਵਚਨ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਆਕਾਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਿਮਟਮਾਉਂਦੇ ਤਾਰਿਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ, ਪਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕੋਈ ਐਸਾ ਵਿਅਕਤੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਕਾਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਿਮਟਮਾਉਂਦੇ ਤਾਰਿਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੋਵੇ। ਪਰ ਜੋ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਇਸ ਕਲਯੁਗ ਸਮੇਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੀਵਾਂ ਦਾ ਉਧਾਰ ਕੀਤਾ ਤਾਰੇ ਨੇ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ। ਤਾਰੇ ਗਿਣੇ ਜਾਤ ਹੈ ਨਾ, ਤਾਰੇ ਗਿਣੇ ਜਾਤ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚੋਂ ਤਾਰ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕਦੀ। ਭੈਣ ਨਾਨਕੀ ਜੀ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਵੀਰ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਲਯੁਗੀ ਜੀਵਾਂ ਦਾ ਉਧਾਰ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਆ ਤਨ ਧਾਰਨ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਨਿਜ ਦਰਸ਼ਨ ਦੇਵਤ ਮੋਏ ਰਹੀਏ ਅਵਰ ਲਾਲਸਾ ਨਾਹੀ। ਭੈਣ ਨਾਨਕੀ ਜੀ ਨੇ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਅਰਜ਼ੋਈ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਵੀਰ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ, ਮੇਰੇ ਜੀਵਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਕੋਈ ਹੋਰ ਲਾਲਸਾ ਨਹੀਂ, ਇੱਕੋ ਹੀ ਲਾਲਸਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦੀਦਾਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਦੇ ਰਹੋ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ
गुरु के दीदार प्राप्त हो जाते हैं, गुरु के दर्शनों की झलक प्राप्त हो जाती है ना, उन्हां दे अंदर सदा ही आनंद बनिया रहता है। तो जे किते थोड़े समय के लिए वह झलक प्राप्त ना हो तो वह कह देंगे ने एक घड़ी ना मिलते तो कलयुग होता, ऐसी उन्हां दी अवस्था बन जाती है। भगत रविदास जी कह लगे बहुत जन्म बिछरे थे माधो, ये जन्म तुम्हारे लेके, बस केवल दर्शना दी लालसा है, सतगुरु कृपा करो मैनु अपने हमेशा दर्शन देंदे रहो, मेरी होर कोई लालसा नहीं है, मेरी होर कोई इच्छा नहीं है। जिन्हां दे अंदरों इच्छावां खत्म हो जांदियां ने उन्हां दे अंदर केवल लालसा रहिंदी है गुरु दे दीदार दी। वह तो अरदास भी गुरु चरणा विच आ करके ही करते ने, सतगुरु कृपा कर मैनू नाम की दात दे ते अपने दीदार दे, होर कुछ नहीं मंगते। पर असी आने गुरु चरणा दे विच अरदासा करते हैं, साड़ी अरदास दे विच ना गुरु के दीदार होंदे ने ते ना गुरु के नाम की जाचना होंदी है। असी गुरु की मंग अपनी अरदास दे विच नहीं करते, साड़ी अरदास दे विच तां धियां पुत्र होंदे ने, देह आरोग्यता होएगी, तंदरुस्ती होए, विदेशों का वीजा मिले, PR मिले, चंगा कारोबार चले, नौकरी चले, साडियां अरदासां विच आ कुछ है। कदे भी साडी अरदास दे विच साडी लिस्ट दे विच सवेर तो लै करके रात तक दियां जिन्नियां अरदासां ने, जिन्नियां लिस्टां ने, इन्हां लिस्टां दे अंदर किते भी गुरु दे दीदार दी जिक्र नहीं हुंदा। कदे भी असी नाम दी जाचना गुरु दे कोलों मंगी नहीं, कीती नहीं गुरु दे कोलों नाम दी जाचना कि सतगुरु कृपा कर रहमत कर मैनू नाम दी दात दे। साडे जीवन दे अंदर तां होर लालसावां बड़ियां ने। भैण नानकी जी कहण लगी वीर जी मेरे जीवन दे अंदर होर कोई लालसा नहीं है, इको ही लालसा है कि मैनू अपने दीदार बख्शिश कर दे रहो। काहे वस्त की चाह जे होवे लियो मंगाए निसंगा। काहे वस्त की, जे किसी होर वस्तु की कोई चाह होवे, इच्छा होवे, निसंग हो करके भैन नानकी जी बे सतगुरु गुरु नानक देव महाराज जी कह लगे तुसी निसंक हो करके ले जा सकते हो। जे किसी वस्तु की तुहानू चाहना है, कोई इच्छा है, कोई वस्तु लेनी है, वो तुसी बेफिक्र हो करके तुहाडा अपना घर है, तुसी ले जा सकते हो। शिव सिर सर मुर उर करुणा कर तव कीरत होए गंगा। मेरे ते कृपा करो, रहमत करो, मैं गंगा दी तरह जिहड़ी निर्मल कीर्ति है तुहाडी वह सदा ही करदी रवां, दिन रात तुहाडी सिफत सलाह करदी रवां, ऐसी रहमत ऐसी बख्शिश करो। बदन बदियो बच सुनो सोदरी याद रिदे कर जबई। जगत गुरु गुरु नानक देव महाराज जी ने भैन नानकी दी इस अरजोई नु सुनिया, अरदास नु सुनिया। अरदास असी करदे आ ना, अरदास दे चार अखर ने, पर सानू बहुतियां नु इस गल दा ही नहीं पता वी इन्हां चारां अखरां दे विच फिलासफी की है, सानू की सेध दे रहे ने, सानू किहदे नाल जुड़न दे लई उपदेश कर रहे ने चारे अखर। अरदास दे चार अखर ने, पहला अखर है आड़ा, आड़े दा अर्थ है अंतरजामी, कि जे तू अरदास करनी है, बेनती करनी है, जोदड़ी करनी है, प्रार्थना करनी है, तू अंतरजामी दे अगे करनी है, उहदे अगे करनी है जिहड़ा दिलां दीआं जानण वाला है। घट घट के अंतर की जानत, भले बुरे की पीर पछाणत, अंतरजामी पुरख विधाते सरदा मन की पूरे। वह मन की शरदा पूर्ण करने वाला, वह अंतरजामी है, दिलों दिया जानने वाला है। अरदास करनी है तो अंतरजामी दे करनी है, जेड़ा दिलों दिया जान सके, जेड़ी तुहाड़ी अंदरली वेदना जान सके, उहदे अगे अरदास कर।
ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਅੱਖਰ ਹੈ ਰਾਰਾ। ਰਾਰੇ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਰਾਖਾ। ਰਾਖੇ ਕੋਈ ਬਹੁਤੇ ਨਹੀਂ ਹਨ, ਰਾਖਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ। ਰਾਖਾ ਏਕ ਹਮਾਰਾ ਸਵਾਮੀ ਸਗਲ ਘਟਾਂ ਕਾ ਅੰਤਰਜਾਮੀ। ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਘਟਾਵਾਂ ਦਾ ਜਾਣਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਜਾਣਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਉਹ ਇੱਕੋ ਹੀ ਰਾਖਾ ਹੈ। ਉਹ ਕੈਸਾ ਰਾਖਾ ਹੈ? ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਮਾਤਾ ਦੇ ਉਧਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਮਾਲਕ ਨੇ ਸਾਡੀ ਰੱਖਿਆ ਕੀਤੀ। ਮਾਤ ਗਰਭ ਮੈਂ ਆਪਣ ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਤਹਿ ਤੁਮ ਰਾਖਣ ਹਾਰੇ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਐਸਾ ਰਾਖਾ ਹੈ। ਪਾਖਨ ਕੀਟ ਗੁਪਤ ਹੋਏ ਰਹਿਤਾ ਤਾਂ ਚੋ ਮਾਰਗ ਨਾਹੀ, ਕਹਿ ਧੰਨਾ ਪੂਰਨ ਤਾਹੂ ਕੋ ਮਤਰੇ ਜੀਟ ਰਾਹੀ। ਸੈਲ ਪੱਥਰ ਮੈਂ ਜਨ ਤੋਂ ਪਾਏ, ਤਾਕਾ ਰਿਜ਼ਕ ਆਗੇ ਕਰ ਧਰਿਆ। ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰਦਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਪਰਵਰਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਐਸਾ ਰਾਖਾ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਹਰ ਅਰਾਧੀਏ ਤਿੱਥੇ ਹਰ ਮਿੱਤ ਸਹਾਈ। ਜਿੱਥੇ ਉਹਨੂੰ ਅਰਾਧੀਏ, ਜਿੱਥੇ ਉਹਨੂੰ ਸਿਮਰੀਏ, ਉੱਥੇ ਉਹ ਸਹਾਇਤਾ ਕਰਦਾ, ਰੱਖਿਆ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਐਸਾ ਦਾਤਾ ਹੈ, ਉਹ ਐਸਾ ਰਾਖਾ ਹੈ। ਐਸੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨੀ ਜਿਹੜਾ ਅੰਤਰਜਾਮੀ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਰੱਖਿਆ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਅਗਨ ਕੁੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਾਡੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਅਰਦਾਸ ਦਾ ਤੀਸਰਾ ਅੱਖਰ ਹੈ ਦੱਦਾ। ਦੱਦੇ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਦਾਤਾ, ਦਾਤਾਰ। ਅੱਜ ਤਾਂ ਹਰ ਕੋਈ ਦਾਤਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ। ਜਿਹਨੇ 500-700 ਰੁਪਇਆ ਕਿਤੇ ਦਾਨ ਕਰਤਾ, ਉਹ ਵੀ ਦਾਤਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਦੋ ਸ਼ਬਦ ਨੇ, ਇੱਕ ਦਾਨ ਤੇ ਦੂਸਰੀ ਭੇਟਾ। ਸਾਨੂੰ ਇਹਦਾ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ, ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਦਾਨ ਕਿੱਥੇ ਕਰਨਾ ਤੇ ਭੇਟਾ ਕਿੱਥੇ ਰੱਖਣੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕਰਕੇ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਦਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਦਾਤੇ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਅਸੀਂ ਦਾਤਾਂ ਲੈ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦਾਨ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ? ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਦਾਨ? ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਪਰ ਅਸੀਂ ਨਦਾਨਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬੇਸਮਝੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਸੀਂ ਦਾਤੇ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਦਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤਿਲ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਅਸੀਂ ਦਾਨ ਕੀਤਾ। ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਤੇ 500-400 ਰੁਪਏ ਦਾ ਬਾਲ ਕਲੌਕ ਅਸੀਂ ਭੇਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਵੀ ਨਾਂ ਲਿਖਾ ਦਿੱਤਾ। ਜੇ ਕਿਤੇ ਪੱਖਾ ਭੇਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਦੇ ਫਰਾਂ ਤੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਨਾਮ ਲਿਖਾ ਦਿੱਤੇ ਕਿ ਫਲਾਨੇ ਵੱਲੋਂ ਦਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਪਈ, ਦਾਨ ਕਿੱਥੇ ਕਰਨਾ ਤੇ ਭੇਟਾ ਕਿੱਥੇ ਰੱਖਣੀ ਹੈ। ਦਾਨ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪ ਤੋਂ ਗਰੀਬ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਜੋ ਗਰੀਬ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਦਾਨ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਭੇਟਾ ਆਪ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਦੇ ਅੱਗੇ ਸਤਿਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਅਦਬ ਦੇ ਨਾਲ ਰੱਖੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਸਾਡਾ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਦਾ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਹੈ, ਰਾਜਿਆਂ ਦਾ ਰਾਜਾ ਹੈ, ਤੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਦਾਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਗੁਰੂ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਭੇਟਾ ਰੱਖੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਇੰਨੀ ਡੋਨੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ, ਇੰਨਾ ਦਾਨ ਕੀਤਾ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਦਾਨ ਕਰੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇੱਥੇ ਦਾਨ ਨਹੀਂ, ਇੱਥੇ ਭੇਟਾ ਹੈ। ਦਾਨ ਹਮੇਸ਼ਾ ਗਰੀਬ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਰਦਾਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤੀਸਰਾ ਅੱਖਰ ਹੈ ਦੱਦਾ, ਦੱਦੇ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਦਾਤਾ। ਦਾਤੇ ਕੋਈ ਬਹੁਤੇ ਨਹੀਂ ਹਨ, ਦਾਤਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ। ਜਾਚਕ ਅਨੇਕ ਸੋ ਏਕ ਦਵਈਆ, ਜਗਤ ਭਿਖਾਰੀ ਫਿਰਤ ਹੈ ਸਭ ਕੋ ਦਾਤਾ ਰਾਮ। ਹਮ ਭੀਖਕ ਭਿਖਾਰੀ ਤੇਰੇ, ਤੂੰ ਨਿਜ ਪਤ ਹੈ ਦਾਤਾ। ਦਾਤਾ ਇੱਕ, ਦੱਦਾ ਦਾਤਾ ਏਕ ਹੈ, ਸਭ ਕੋ ਦੇਵਨ ਹਾਰ। ਅਰਦਾਸ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰਸਿੱਖਾ ਤੂੰ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਬੇਨਤੀ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਜੋਦੜੀ ਕਰਨੀ, ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਅੰਤਰਜਾਮੀ ਦੇ ਅੱਗੇ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਰਾਖੇ ਦੇ ਅੱਗੇ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਦਾਤੇ ਦੇ ਅੱਗੇ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਤੇ ਅਰਦਾਸ ਦਾ ਚੌਥਾ ਅੱਖਰ ਹੈ ਸੱਸਾ। ਸੱਸੇ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਸਹਾਰਾ, ਓਟ, ਟੇਕ, ਆਧਾਰ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਹਦੀ ਟੇਕ ਲੈ ਲਈ, ਉਹਦਾ ਸਹਾਰਾ ਲੈ ਲਿਆ ਨਾ, ਉਹਦਾ ਬੇੜਾ ਪਾਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਜੀਵਨ ਸੁਹੇਲਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਭੈਣ ਨਾਨਕੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਅੰਤਰਜਾਮੀ ਹੈ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਸਿਰਜਣਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ,
सारी कायनात का दाता है ते जगत गुरु गुरु नानक पातशाह जी दे चरणा दे विच अरदास कीती बेनती कीती। इस अरदास नू सतगुरां ने सुनिया। खुदा मंजूर करता है दुआ जब दिल से होती है, मुश्किल तो जे है जे मुश्किल से होती है। जगत गुरु गुरु नानक देव महाराज जी अपने पावन बुखार बिन तो भैन नानकी जी नू कहन लगे, भैन जी तुसी जदों भी हिरदे विच मैनू याद करोगे मैं उसे समय ही तुहाडे कोल हाजिर हो जावांगा। दूर निकट काजे अनकाजू द्रुत्याऊं मैं तबई। भैन नानकी जी नू जगत गुरु गुरु नानक देव महाराज जी कहन लगे, भैन जी मैं दूर होवां नेड़े होवां मैं बेला होवां जां किसे कारज दे विच रुझिया होवां मैं किसी भी अवस्था विच किते भी होवां ना, पर तुसी याद करो मैं उस समय ते ही तुहाडे कोल हाजिर हो जावांगा। सुनहर की पुनहूत अरालिक बौ बिदे असन करायो। जगत गुरु गुरु नानक देव महाराज जी दे ए अमृत वचन सुन करके भैन नानकी जी बड़े प्रसन्न हुए ने। उस समय भैन नानकी जी ने भोजन तैयार किया, जगत गुरु गुरु नानक देव महाराज जी ने बड़े अदब सत्कार दे नाल भोजन छकाया। मरदाने को भेजे तबई मुझको निकट बुलायो। भाई बाला जी कह लगे, उस समय भाई मरदाना जी नू भेज दिता ते मैनू अपने कोल बुला लिया। बाला कहे सुनो श्री अंगद हो जय राम टिग बैसा। भाई बाला जी खडूर साहब दी धरती दे उपर साहब गुरु अंगद देव महाराज जी नू सारा इतिहास सुना रहे ने। कहन लगे, गुरु अंगद देव महाराज जी ओ ये सुनो कि उस समय भाइया जय राम जी गयो निकेत नानकी के चल हेरे बेदी एशा। भाइया जय राम जी दे कोल बैठे सन। गयो निकेत नानकी, बेबे नानकी जी दे निकेत दा अर्थ है घर, बेबे नानकी जी दे घर चले गए। हेरे बेदी एशा, और उस समय बेदी कुल दे पुशन धन गुरु नानक देव महाराज जी ने तकिया। असन अचन हित तीनों ते चिन गए रसोई थाना। उस समय भोजन छकन दे लई तिन्ने ही भाई बाला जी कह लगे सी तीनों ही रसोई वाले थां ते जिथे भोजन तैयार कीता है, भोजन बेबे नानकी जी ने सानू अदब सत्कार दे नाल सकाउणा कीता। पान नानकी आप परोसत परम स्वादन साना। और उस समय भैन नानकी जी ने बड़े प्यार सत्कार दे नाल पान नानकी आप परोसन अपने हथी बेबे नानकी जी ने भोजन परोसिया है, जो कि बड़ा ही स्वादला बहुत टेस्टी भोजन बेबे नानकी जी ने परोसिया है। मन पावन भोजन कर खावन उठ बैठे बर सदना। मन पौदा भोजन छकिया, जिनी इच्छा सी जिनी लोड़ सी उस लोड़ दे अनुसार मन पौदा भोजन छकिया, जो कि बड़ा स्वादला सी। भोजन छक करके हाथ पखारे, हाथ तकड़े कीते, हाथ सुचे कीते ते उठ करके बैठ गए। आनंद कंद मुकंद बिलोकत बदत नानकी बदना। मुक्ति दे दाते धन गुरु नानक देव महाराज जी आनंद स्वरूप बिलोकत उस समय वेखते ने बदन नानकी बदना, बदत नानकी बदना। जगत गुरु गुरु नानक देव महाराज जी बेबे नानकी जी नू तक करके वचन करदे हन। मरदाना अब खोजो जाई मोल लियो जो हो। और उस समय
जगत गुरु गुरु नानक देव महाराज जी ने भाई मरदाना जी नूं कहा सी कि तुसी रवाब लै करके आउणी है। भैन नानकी जी दे नाल सारी वार्ता होई कि रवाब लै करके आउणी है, जगत जलंधे नूं ठारन दे लई सी जाणा है। रब्बी कलाम उस रवाब दे नाल पढ़ने ने भैन नानकी जी ने उस समय भाई मरदाना जी नूं कहा कि जिन्नी रवाब दी भेटा होएगी वह सारी मेरे कोलों लै लैनी। भैन नानकी भाई मरदाना जी नूं कहण लगी हुण तुसीं जा करके रवाब खोजो, रवाब लभो, कोई सुंदर रवाब होवे, किते वधिया रवाब होवे, मोल लिहो जो होऊ, जिन्ना भी उहदा मुल होया वह तुसी मेरे को लै लेना, उहदी जिन्नी भेटा होएगी जिन्ना उहदा मुल होएगा वह मैं तुहानू देवांगे। सुंदर हीर रबाब ले आवो सरफा मोल न को। भैन नानकी भाई मरदाना जी नूं कहण लगी सुंदर रबाब, कोई वधिया रबाब वेख करके लियाउणी है, इहदे विच कोई सरफा नहीं करना और किसी पासे कंजूसी नहीं करनी, सरफे दा अर्थ है कंजूसी, कोई कंजूसी नहीं करनी कि पैसे घट ने। कहन लगी इस तरह का कोई मन दे अंदर तौखला नहीं रखना, जिन्नी भी भेटा होई उस रवाब की मैं देने लई तैयार हाँ, ते तुसी महंगे मुल की रवाब लै करके आवो। सुन मरदानी कियो पियाना लेन रबाबे हेतु। उस समय भाई मरदाना जी ने जदों भैन नानकी जी दे ए अमृत वचन सुने ने, सुन करके ना कियो पियाना रवाब खोजन दे लई, रवाब लैन दे लई भाई मरदाना जी चल पए। मैं पुन हाथ बंद कर बोले ओ श्री बेदी कुल के तू। बेदी कुल दे तुझा बेदी कुल दे भूषण जगत गुरु गुरु नानक देव महाराज जी दे कोल बैठे ने भाई बाला जी। भाई बाला जी कहन लगे उस समय मैं हाथ जोड़ करके बेनती कीती। तुम निदेश को पाए अभय हो जावो अपनन के तू। तुसी तां हुण विदेशां दी यात्रा करनी है, देशां विदेशां दा रटन करना है, भ्रमण करना है, ते मैं हुण अपने घर अपने पिंड दे विच चला जावां। बासुर बहुत बतीते आयो सुध लेउ कृत बेतू। भाई बाला जी कहण लगे मैं जगत गुरु गुरु नानक देव महाराज जी नूं बेनती कीती कि एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, बहुत दिन हो गए ने घरों परिवार दे नाल विछड़िया नूं, बड़े दिन हो गए ने घरों आया नूं, कि हुण मैं जा करके घर अपने परिवार दी कोई खबर सार लै लवां। क्यों बाले मन रंज पे ओहो संग छोर कर गच्छे। जदों मैं ए भाई बाला जी कहन लगे बेनती कीती जगत गुरु गुरु नानक देव महाराज जी ने, उस समय धन गुरु नानक देव महाराज जी कहन लगे भाई बाला जी क्यों एवें तू रंजस दे कर रहा, तू क्यों दौड़ रहा, क्यों भज रहा है। नहीं रंज मैं दंब निकंदू चौ सो बार बच स्वच्छे। और उस समय भाई बाला जी कहन लगे मैं जगत गुरु गुरु नानक पातशाह जी नूं बेनती कीती सतगुरु मैं कोई तुहाडे तो नाराज हो करके नहीं जा रहा, गरीब नवाज सतगुरु जी कोई मैं दंब कमा करके नहीं जा रहा, तुसीं दंबां नूं मिटाउण वाले हो। और इस तरह भाई बाला जी गुरु नानक देव महाराज जी का सारा इतिहास खडूर साहब की धरती ते साहब गुरु अंगद देव महाराज जी नूं सुना रहा है। जाच लियो बाले जो चाहिए ने अदे कुछ तोते। जगत गुरु गुरु नानक देव महाराज जी ने भाई बाला जी कहन लगे मैनू कहा जाच लियो बाले जो चाहिए। भाई बाला जी जो तुसी मंगना मेरे कोलो मंग लवो, जो तुहानू चाहिदा ओ लै लवो,
कोई भी ऐसी वस्तु छुपी हुई नहीं, लुकी हुई नहीं, जो मैं तुहानू नहीं दे सकदा। श्री नानक एक बार ए दीजे बिसर ना हर और मोते। भाई बाला जी कहन लगे, जदों गुरु नानक देव महाराज जी मेहर दे घर विच आए ने, त्रुठे ने, रहमतां करन लगे ने, तां उस समय मैं हाथ जोड़ करके बेनती कीती, दाता जेकर तुसी त्रुठे हो ना, मेहर दे घर विच आए हो, तां किरपा करो, रहमत करो, मैनू ए दात दे देवो, मेरी झोली विच ए वर पा देवो, ए दात पा देवो कि कदे भी मेरे हिरदे विचो तुसी विसरो ना। दूसर बार दीजे करुणा कर, संग तुम्हारे जे चरिता। ते दूसरी कृपा करो दाता, मेरे ते ऐसी रहमत करो कि मैं सदाई तुहाडे संग रवां, तुहाडे नाल रवां, ते तुहाडा सिमरन, तुहाडी याद मेरे हिरदे दे अंदर बनी रवे। ऐसी कृपा करो। और गुरु चरणा दे विच आपां वी ऐसी अरदास बेनती करिए, सतगुरु कृपा करो। विसर नाही दातार, विसर नाही दातार, विसर नाही दातार, विसर नाही दातार, अपना नाम दे हो, अपना नाम दे हो, अपना नाम दे हो, अपना नाम दे हो, गुण गावा दिन रात, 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 नानक चाओ हो, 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 नानक चाओ हो। भाई बाला जी इस तरह की अरदास गुरु चरणा दे विच कर रहे ने, सतगुरु सदाई तुहाडा सिमरन मेरे हिरदे विच चलदा रवे, ते सदाई मैं तुहाडे नाल रवा। सुदा सिंध तज मृग तृष्णा, हित तावत निंद जे रचिता। गरीब नवाज सतगुरु जी आप कृपा करो, मेहर करो। भाई बाला जी कहन लगे, मैं गुरु चरणा दे विच अरदास कीती, सतगुरु आप जी अमृत दा सरोवर हो, सुधा सिंध, सुधा दा अर्थ है अमृत, सिंध दा अर्थ है समुंदर। सतगुरु सुधा सिंध तज, मैं तुहानू त्याग करके मृग तृष्णा दे विच नहीं पैना चाहुंदा। मृग तृष्णा है कि हिरन प्यासा होया, जदों अत दियां गर्मियां ने ना, रेतली जगह ते दूर सारी नजर मारदा है, उनू इंज प्रतीत हुंदा अगे पानी है, जदों उस थां ते पहुंचदा है उत्थे पानी नहीं रेत हुंदी है, फिर अगे नजर मारदा है, अगे उनू फिर पानी नजर आउंदा है, फिर उधर नू दौड़दा है। इस तरह वह हिरन दौड़दा रहिंदा है कि अगे तो अगे पानी है, ओनू कहिंदे ने मृग तृष्णा। भाई बाला जी कहन लगे, कृपा करो सतगुरु जी, मैं अमृत दे सागर नू त्याग करके मृग तृष्णा दे विच नहीं पैना चाहुंदा। मेरे ते ऐसी रहमत करो कि मैं सदाई तुहाडे चरणा दे नाल जुड़िया रवां। देखो सुनो ना परमो गुर जी, और थिर मत मुर कीजे। गरीब नवाज सतगुरु जी, मैं सदाई तुहाडे चरणा दे विच टिकिया रवां, मैं किते आ मृग तृष्णा नू वेख करके, दुनिया दे रंग तमाशिया नू वेख करके इन्हां विच भरम ना जावां, भटक ना जावां,
ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਸ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੇਰਾ ਹਿਰਦਾ ਸਦਾ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਿਕਿਆ ਰਹੇ ਔਰ ਥਿਰ ਮੇਰਾ ਹਿਰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਸਥਿਰ ਰਹੇ ਟਿਕਿਆ ਰਹੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਐਸੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਐਸੀ ਬੇਨਤੀ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਕਰੀਏ ਸਤਿਗੁਰੂ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਕਿ ਸਾਡਾ ਹਿਰਦਾ ਸਦਾ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਟਿਕਿਆ ਰਹੇ ਔਰ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਰੰਗ ਤਮਾਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਮਨ ਨਾ ਭਟਕੇ ਮਨ ਨਾ ਡੋਲੇ ਸਦਾ ਹੀ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਮਨ ਟਿਕਿਆ ਰਹੇ ਐਸੀ ਅਰਦਾਸ ਆਪਾਂ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕਰੀਏ ਅੰਗਰ ਸਰ ਅਰਬਿੰਦ ਸਰਸ ਤਵ ਮਮ ਮਨ ਮਮ ਮਦਪ ਕਰੀਜੇ ਭਾਈ ਬਾਲਾ ਜੀ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੇਜੇ।